अरे जाम है सर, बहुत अर्जेंट जाना है वीडियो। सर आपका मॉडिफाइड सर 1000 सीसी है, सुपर बाइक है सर, मॉडिफाइड सिलेंसर है। 1000 सीसी है ना, मॉडिफाइड नहीं ना रखा है, इसका जो है वही। आई लगा रहे अरे नंबर का दिया ही नहीं है इसमें जगह। हाँ हेलमेट खोलिए ना आप। चला जाए, मुझे पता था भाई 10R निकलेगी तो कुछ ना कुछ कांड होना ही होना है। 1000 रुपए का चालान अपनी ZX 10R पे